આઈઆઈએફન કલ્ચરલ ટુરિઝમનું સફળ સમાપન ઇન્ટરનેશનલ ફિલ્મ ફેસ્ટિવલ ઓન કલ્ચરલ ટુરિઝમનું સફળ સમાપન કરાયું એકત્રીસ જુલાઈથી બે ઓગસ્ટ ગાંધીનગર આઈ એચ એમ ખાતે આ ફેસ્ટિવલ યોજાયો હતો ઇન્સ્ટિટ્યૂટ ઓડ ઓફ હોટેલ મેનેજમેન્ટ ગાંધીનગર ખાતે એકત્રીસ જુલાઈ બે ઓગસ્ટ એમ કુલ ત્રણ દિવસ સુધી યોજાયેલા ફેસ્ટિવલમાં દેશ વિદેશના ફિલ્મમેકર્સની શોર્ટ ફિલ્મ્સ અને ડોક્યુમેન્ટ્રીઝનું સ્ક્રીનિંગ કરવામાં આવ્યું હતું આ ત્રણ દિવસીય ફિલ્મ ફેસ્ટિવલમાં અઠ્યાવીસ દેશોમાંથી ઓગણસાઠ ફિલ્મો સ્ક્રીનિંગ કરી હતી જેમાં પહેલા દિવસે ચીફ ગેસ્ટ તરીકે ફિલ્મ ડાયરેક્ટર સુનીલ દર્શન હાજર રહ્યા હતા અને છેલ્લા દિવસે એવોર્ડ સેરેમની દિવસે કેતકી કાપડિયા ડાયરેક્ટર ઓફ આઈઆઈએફસીટી ધરમ ગુલાટી અરૂણ શંકર અને અનિરી બજાની જેવી હસ્તીઓ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા અને ગુજરાતી ફિલ્મ ઇન્સ્ટિટ્યૂટના ફિલ્મ અભિષેક જૈન પણ ગેસ્ટ તરીકે ઉપસ્થિત રહ્યા હતા સૌએ એવોર્ડ એનાઉન્સ કર્યા હતા અને વિનરને એવોર્ડ પણ આપ્યા હતા ગુજરાત ટુરિઝમના સહકારના કારણે જ આ કાર્યક્રમ શક્ય બન્યો હતો રિપોર્ટર સંજીવ રાજપૂત ગાંધીનગર

बच्चों को जो कहना चाहता हूँ वो मैं अंदर कहूंगा आप सुनेंगे भी तो वो मैसेज जो है वो बच्चों के लिए है और खासकर मीडिया के लिए भी है और सबके लिए जितने भी लोग यहाँ पे उपस्थित हैं मैं इस माध्यम के द्वारा उन सब तक पहुँचना चाहता हूँ और जो बताना चाहूंगा बहुत स्पष्ट रूप से स्पष्टीकरण के साथ आपको अंदर बताऊंगा मैं ये कहूंगा की ये बहुत अच्छा इनिशियटिव है शायद मूवीज का आइडिया है और गुजरात टूरिज्म ने इसको फुलफिल किया है मुझे लगता है ये आज की जनरेशन के लिए बहुत अच्छा मौका है स्किल डेवलपमेंट के लिए क्योंकि इतनी अच्छी फिल्में हैं जिन लोगों ने देखी हैं उनको सीखने को मिलेगा यहाँ और मैं चाहूंगा ऐसा इनिशिएटिव आप गुजरात गवर्नमेंट को भी लेना चाहिए जहां पे इनको यहाँ फिल्म स्कूल शुरू करना चाहिए जो नई जनरेशन है उनको फिल्म मेकिंग सिखाएंगे तो वो भी कल को ऐसी फिल्म में बना के ऐसे फेस्टिवल में पार्टिसिपेट करेंगे तो मुझे लगता है ये दोनों का मतलब ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है कि मूवीज और गुजरात टूरिज्म का और ये कंटिन्यू रहना चाहिए हर साल मेरा मैसेज यही है कि देखिए फ्यूचर जो है अभी इट्स ऑल स्किल स्किल रिलेटेड और फिल्म मेकिंग जो है बिल्कुल स्किल रिलेटेड है और आज आपको पता है मीडिया किस तरह से ग्रो कर रहा है इंडिया तो ये अपॉर्चुनिटी है जितने भी स्टूडेंट्स हैं के उनके लिए अपॉर्चुनिटी है कुछ सीखने की और अपना माइंड चेंज करने की जो पहले नॉर्मल अपना जैसे होता था मेरे को ये बनना है, वो बनना है है वो उसके अलावा मीडिया में इतना कुछ हो रहा तो उनके लिए बड़ा अच्छा मौका है सीखने का और इस लाइन में आएंगे तो बहुत जॉब सेटिस्फेक्शन मिलता है मैं 40 साल से इस लाइन में हूं और मैं सिर्फ जॉब सेटिस्फे मैं ऐसे भी काम करता हूं जो बिल्कुल कम पैसे में करता क्योंकि मेरे को जॉब मिल रहा है मैं पैसे की नहीं सोचता तो ये बहुत अच्छा है निश्चित है। तो मुझे अब ये चाहता हूँ बाकी जो दूसरे शहर है वहां पे भी इनको दिखानी चाहिए फिल्म वहाँ पे भी कुछ अरेंजमेंट होना चाहिए ऐसा की बस बहुत ही खुशी हो रही है यहाँ पर आकर और uh, and uh, very excited to meet all the kids हमने uh, काफी सारी शॉर्ट फिल्म्स देखी आज और uh, हर किसी शॉर्ट फिल्म में लोगों ने बहुत मेहनत करी है सो थैंक यू फॉर योर मैसेज का स्टूडेंट के लिए जाते स्टूडेंट्स को भी शेयर करना चाहूंगी दैट मैं मुझे वापस ऑन अ सेल्फ एंड इसकी कोई और मारू नाम केतकी कपाड़िया थी हूं फेस्टिवल डायरेक्टर जो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल ऑन कल्चरल टूरिज्म अराउंड दिस इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल अतुज्या में 59 फिल्म्स फ्रॉम 28 कंट्रीज स्क्रीन कराई અને અમાર ચીફ ગેસ્ટ સુનિલ દર્શન હતા ફર્સ્ટ ડે પરમ દિવસથી સ્ટાર્ટ થયું હતું આજે લાસ્ટ ડે એવોર્ડ સેરેમની ડે છે જેમાં ધરમ ગુલાટી સર અરુણ શંકર સર અનેરી બજાની મામ જે ટીવી એક્ટ્રેસ છે ઈ અને તમારા ગુજરાત ફિલ્મ ઇન્ડસ્ટ્રીના ફિલ્મ મેકર અભિષેક જૈન સર પણ છે તો એ આજે અમારા ગેસ્ટ છે એવોર્ડ માં આજે લોકો એવોર્ડ્સ અનાઉન્સ કરશે અને જે એવોર્ડ વિનર્સ હશે એને

हमें कल तो नेक्स्ट ईयर आ वर्षे पर गुजरात टूरिज्म नो अनवेवरिंग सपोर्ट ना कारण ही हमें आ फेस्टिवल पॉसिबल कर सकया छे अने बहुत सरस एक्सपीरियंस रह्यो हमें तो इच्छा है कि नेक्स्ट ईयर भी हमें पाछा आ इवेंट ने लईने गुजरात में आवीए